रहे हैं। फिर से वही कहानी, चित्राल में सैलाब की तबाहकारियां जारी हैं, जबकि सैलाब ज़दा महफूज मकामात पर मुंतकिल करने के लिए पाक फौज मसरूफ अमल है। सैलाब ज़दा इलाकों में फंसे अफराद तक खुराक और इमदादी सामान फराहम किया जा रहा है। इस हवाले से मजीद जानते हैं 92 न्यूज के नुमाइंदे अब्दुल्ला शरीर से। अब्दुल्ला, बताइएगा, पाक फौज इस वक्त इमदादी कार्रवाई में सरगर्म है। हमेशा की तरह सबसे पहले पाक फौज मैदान में उतरी है, कहां तक पहुंची है इमदादी कार्रवाइयां? हाँ जी, इस दफा जो है मुश्किल इस घड़ी में जो है पाक फौज आवाम की शाना बशाना है। सैलाबी मुतासरीन के साथ उन्होंने देखकर आवाम की दिल जीत लिए है और आवाम जो है ना पाक फौज की इस कोशिशों से मुतमईन है। उनका ये कहना है कि हमें जो है इस मुश्किल घड़ी में पाक फौज ने हमें हमारे साथ दिया है और हम इनकी काफी मशकूर है। उनका यही कहना है कि अभी जो है तकरीबन 70-25 किलोमीटर के करीब जो है ना सड़कें जो है तबाह हो चुकी है, जबकि हम टेलीफोन निजाम भी दरहम बरहम हो चुका है। जमीनी राबिता तो बिल्कुल नहीं है। बम्बूरियत कैलाश तो यहाँ पर जो है ना इंतजामिया जारी कर रहे हैं कि हमने यहाँ की जो है सड़कें बहाल कर दी है, लेकिन जो वहाँ पर जो है हमारे मुकामी लोगों से बात हुई, उनका ये कहना है कि उनकी दावे बिल्कुल झूठ है। जमीनी रास्ते बिल्कुल बंद है और लोग जो है ना गात पे पहुंच चुके हैं और इमदादी सरगर्मियां पाक फौज की तरफ से जारी है। जी ठीक है अब्दुल्ला, बहुत बहुत शुक्रिया, आप तमाम सूरत हाल से हमें अपडेट कर रहे थे। तो सैलाब ने खतरे की घंटियां बजा दी।